नमस्कार दोस्तों, हम आपको आज बताएंगे कुछ ऐसी बातें जानवरों के बारे में जो आपको चौंका देंगी और ये आपने पहले कहीं नहीं सुनी होंगी। एक जिराफ अपने कान अपनी 21 इंच लंबी जीभ से खुद साफ कर सकता है। एक व्हेल का हार्ट इतना बड़ा होता है कि आप उसकी आर्टरी और वेन में तैर सकते हैं। एक स्नेल 3 साल से भी ज्यादा सो सकता है। हाथी एक ऐसा जानवर है जो कूद नहीं सकता। अंटार्कटिक ग्लेशियर की लगभग 3% आइस पेंगुइन का यूरिन है। धन्यवाद।